ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਸਕਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਅਣਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਗਲਤ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਕੇ ਜੂ ਟਰਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਬਿਊਰੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਮੜ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਨੀਸ਼ਾਤ ਅਕਤਰ ਨੇ ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਲਾਅਨ ਅੰਡਰ ਡਾਮਾਡੋਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਰਿਆਮ ਗੁੰਡਾ ਕਰਦੀ ਨੰਗਾ ਨਾਚ ਅਖਬਾਰ ਅਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਬੇਕਲ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ नसਿਆਂ ਦੀ ਦਲਦਲ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਵਜਾਏ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਡੁੱਬ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਰਕਸਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਅਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਐਮਪੀ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭਰਮਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲਿਆ। ਕੀ ਕਿਹਾ ਨਿਸ਼ਾਨਤ ਅਕਤਰ ਅਤੇ ਮਹੰਤ ਜਸਪਾਲ ਦਾਸ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਮਰੇ ਕੋਟਲਾ ਤੋਂ ਮੁਨਸੀ ਫਾਰੂਕਦੀਪ ਅਸੇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਮੇਲਕੋਟਲਾ ਤੋਂ ਮੁੰਸੀ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ मैडम आज आपके ज़िला मीटिंग हुई है ज़िले की कांग्रेस की इसमें क्या मकसूद लेकर दी गई देखो ये मीटिंग जो है हमने यही तय किया है कि हम हर महीने ये मीटिंग किया करेंगे इसका मकसद यही है कि हम कांग्रेस पार्टी को अपने मलेरकोटला हल्के में और कैसे मजबूत करना है उसके बारे में हम डिस्कशन करें तो हम जितने भी सारे हमारे महिला कांग्रेस के प्रेसिडेंट्स हैं ब्लॉक प्रेसिडेंट्स हैं तो सबको हम बुला के हमने ये मीटिंग करी है कि सारा डिस्कशन किया है कि क्या हालात हैं आज के और जो लोकसभा में मैंडेट दिया है लोगों ने लोकसभा इलेक्शन में कांग्रेस पार्टी के साथ सीटें दी हैं और आपकी तीन आई हैं तो इससे साफ जाहिर यही होता है कि इन शी आने वाले वक्त में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी और आ, के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे कि और हमें कैसे मजबूत करना है मैडम पिछले दिनों में अखबारों में सोशल मीडिया में बहुत आया कि नगर काउंसिल में जो है बहुत धांधलियाँ चल रही हैं बिना बिना नक्शे के वो हो रहे हैं इसके बारे में आपकी पार्टी क्या बिना के? बिना नक्शे पास कराए बिल्डिंगें बन रही हैं बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार फैला हुआ है अभी भी एक दुकान जो है मकान को कमर्शियल बनाया जा रहा है एमसी की तरफ से तो उसके बारे में आपकी पार्टी क्या करती है देखिए सबसे पहली बात तो ये मैं अपनी हर स्पीच में भी यही बात बोलती हूँ कि जो ये आप सरकार है ये अनाड़ी है ये बिना सोचे समझे फैसले ले लेते हैं इन्हें पता नहीं होता इन्हें पहले डिस्कस करना चाहिए बकायदा सबसे सबको बिठा के इन्हें पूरा डिस्कशन करना चाहिए उसके बाद कोई फ़ैसला लेना चाहिए अनाड़ी सरकार है यू टर्न की सरकार है जितने भी फैसले लेते हैं फिर उस उसमें यू टर्न ले लेते हैं और फिर जो हमारे सी साहब हैं भगवंत मान जी वो जो है हमारे ब्यूरोक्रेट्स पे नाम डाल देते हैं तो ये ठीक नहीं है इन्हें डिस्कस करके बायदा एक अपनी जिम्मेवारी समझते हुए कोई स्टेप लेना चाहिए इसका मतलब गैर जिम्मेदार सरकार है गैर जिम्मेदार सरकार ही आप खुद देख लीजिए पंजाब के आज क्या हालात हैं लॉ एंड ऑर्डर की क्या सिचुएशन है लॉ एंड ऑर्डर बहुत खराब हुआ हुआ है पंजाब का कभी पहले ऐसे पंजाब में किसी भी सरकार के दौरान इतना खराब नहीं था आज क्या हालत तो अनाड़ी सरकार है नहीं संभल पा रहा है इनसे ड्रग्स का कितने मामले आ रहे हैं ड्रग्स पे भी हमें नथ डालने की ज़रूरत है तो पूरा प्लानिंग इन्हें करनी चाहिए उस हिसाब से फिर ये नहीं कि हवा में बातें कर दें कि हम ये करेंगे वो करेंगे कहना बहुत आसान होता है और करना बहुत मुश्किल है मैडम ऐसे है कि नगर काउंसिल में वाइस प्रधान सीनियर वाइस प्रधान की पोस्ट कर लिया आपके पास एम भी हैं तो आप लोग इसके बारे में कोई क्या क्या राज्यू नहीं कर देखिए अभी मैंने इस बारे में कोई विचार नहीं किया है अभी मैं इस बारे में डिस्कशन करूंगी अपने सारे जो मेरे एम हैं उनसे डिस्कशन करूंगी उसके बाद ही हम फिर कोई फैसला लेंगे ਜਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਲ ਲੈਂਦਾ ਹੋਇਆ ਨਿਸਾਦ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਬਟਵਾਲਾ ਦੇ ਸਤਾਨਾ ਜੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੀਤੀ ਗੁਰੂ ਬਾਉ ਕੇ ਫੈਸਲ